HVAC टेक्नोलॉजी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। दोस्तों आज हम ये आप देख रहे हैं कोल्ड स्टोरेज की जो मोटर है, हमारी कंडेंसर की मोटर है, उसके बैरिंग चेंज करेंगे और आपको दिखाएंगे इसके जो कंडेंसर मोटर के फ़ैन बैरिंग कैसे तब्दील करते हैं। यह इसका कंप्रेसर है, ये इसके सक्शन लाइन है। इसके बाद मैं इसका आपको साइकिल भी पूरा बताऊंगा, रेफ्रिजरेशन साइकिल ये कैसे काम करता है। और अभी हम इसके जो फ़ैन की वायर हैं वो खोल रहे हैं। तो ये आप देख रहे हैं, ये इसका फ़ैन है, इसके हम बैरिंग चेंज करेंगे और आपको दिखाएंगे कि बैरिंग किस तरीके से चेंज करते हैं। दोस्तों अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इससे पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। तो अब हम इसके जो ये इसकी डिस्चार्ज की लाइन है जो हमारे यहाँ से इसके कंडेंसर में जाएगी थ्रू द, भी मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे ये कंडेंसर इसको ठंडा करेगा रेफ्रिजरेंट। उसके बाद ये अभी हमने इसके फ़ैन की वायर खोल ली है, ये आप देख रहे हैं। तो अब इसके फ़ैन को कवर को बाहर उतार के मैं आपको दिखाऊंगा कि इस फ़ैन ज़्यादातर जो अब नए सिस्टम आ रहे हैं उनमें यही फ़ैन इस्तेमाल हो रहे हैं और इसमें इसी किस्म के बैरिंग, छोटे बैरिंग और यही मोटर से इस्तेमाल हो रही हैं। तो इस वीडियो को अगर आप देखेंगे तो आपको इन फैंस की बैरिंग किस तरीके से चेंज करते हैं वो भी आपको पता चल जाएगा। तो सबसे पहले हम इसके जो वाटर कवर है कि इसमें जो बैरिंग में पानी ना जाए उसको हम उतारेंगे। उसके बाद आप ये सामने देख रहे हैं, इसमें एक लॉक होगा, इसके अंदर हम इस लॉक को खोलेंगे ताकि जो बैरिंग है वो बाहर ना आए। इस लॉक का लगाने का मकसद ये है कि बैरिंग जो है वो अपनी जगह पे फिट रहता है। उसके बाद जैसे ही इसके लॉक को खोलेंगे, निकालेंगे बाहर, तो अब हम इसके स्टेटर और रोटर को अलग करेंगे। ये आप देख रहे हैं, ये छोटा सा लॉक होता है। तो इसके बाद हम इसको हिट करेंगे हल्का हल्का, तो ये हमारी जिसमें वाइंडिंग है वो भी बाहर आ जाएगी। आप देख रहे हैं इसके नीचे वाले हिस्से में इसके जो फ्रेम के साथ, ये आप देख रहे हैं इसके जो फ़ैन का कवर है इसके साथ हमारी जो वाइंडिंग है वो कवर है और ये इसका स्टेटर है जो घूमता है। ये आप देख रहे हैं इसमें एक बैरिंग तो नीचे है, ये काफ़ी जाम हो चुके हैं जिसकी वजह से ये हीटअप होके बंद करवा देता था, हमारा आउटडोर हीटअप हो जाता था। तो ये हमारे इस कंप्रेसर को बंद करवा के हाई हेड प्रेशर से। तो अब हम इसके लॉक को खोलेंगे, जो बैरिंग का इंटरनल लॉक है कि बैरिंग आगे की तरफ ना जाए, और एक बैरिंग लॉक ऊपर होता है जो बैरिंग को बाहर नहीं आने देता। तो अब हम इसके जो छोटे लॉक को ऊपर निकाल लेंगे। उसके बाद हम इसके जो पुलर की मदद से जो नीचे वाला बैरिंग है इसके लिए हम एक स्मॉल सा पुलर इस्तेमाल करेंगे जो बैरिंग को ऊपर खींच लेगा। तो इस लॉक को उसके लिए उतारना ज़रूरी है। असल में ये काफ़ी नरम मटेरियल का लॉक है, तो हम इसको ध्यान से उतार रहे हैं। तो अब हम इस पुलर की मदद से बैरिंग को बाहर खींच लेंगे। इसमें से जो नीचे वाला बैरिंग है, इसमें 2 बैरिंग इस्तेमाल होते हैं, आपको पता है कि मोटर में। तो अब हम इसके जो नीचे वाला बैरिंग है इसको हम बाहर निकाल लेंगे और दूसरा बैरिंग जो है वो अप साइड का वो आप देख रहे हैं इसके नीचे वाले हिस्से में है, और ये इसका वाइंडिंग है जो कि फ़िक्स होती है। और ये फ़ैन जो घूमता है, मैग्नेटिक फील्ड बनती है जब इसमें। तो ये इसका कंप्रेसर है, इसमें मोटर है, कनेक्शन प्लेट, ये इसका सेक्शन साइड और दूसरी ये डिस्चार्ज साइड कंप्रेसर की। यहाँ से हम इसके ये आप देख रहे हैं, ये डिस्चार्ज वाल्व की प्रेशर चेक करने के लिए नोज़ल लगाई हुई है। उसके बाद ये जाएगा हमारे, ये आप देख रहे हैं कंडेंसर में से जब ये इन होगा तो ये रेफ्रिजरेशन ठंडी हो जाएगी, तो ये दोबारा हमारी इस यहाँ से फ़ैन इसको ठंडा कर देगा रेफ्रिजरेंट को, तो ये लिक्विड फॉर्म में आ जाएगी।
तो ये जो वापस रेफ्रिजरेंट होगी वो हमारे इस लिक्विड रिसीवर में आएगी। इस लिक्विड रिसीवर से ये आप देख रहे हैं, लिक्विड रिसीवर से ये रेफ्रिजरेंट हमारी ये फ़िल्टर ड्रायर है इसका लगा हुआ, क्लीन होगी रेफ्रिजरेंट लिक्विड, और ये इसके बाद चली जाएगी हमारे इंटरनल साइड, मतलब कि एवेपोरेटर में अंदर की साइड में आपको दिखाऊंगा बाद में वहाँ पे क्या साइकिल है, क्योंकि ये हीट एंड कूल होता है। यहाँ से ये फ़िल्टर होगी रेफ्रिजरेंट, तो ये हमारे अब चली जाएगी डिस्चार्ज लाइन के ज़रिए हाई प्रेशर साइड, हमारे आगे एक्सपेंशन वाल ये आप देख रहे हैं इस जगह से हमारे इंडोर में। तो अभी हम इसके बैरिंग जब चेंज कर लेंगे उसके बाद हम इसको चला के चेक करवाएंगे इन साइड भी आपको। तो ये दोस्तों ये आप देख रहे हैं इसमें से ये बैरिंग के नीचे स्पेसर होता है, इसको भी निकाल लिया हमने। तो इसको इसमें से बैरिंग निकालेंगे हम। तो ये अब हम इसमें से बैरिंग निकाल के इसमें नया बैरिंग लगाएंगे, ये आप देख रहे हैं। तो अब हम इसको अपनी जगह पे लेके बिठा देंगे। उसके बाद हम इसको लॉक लगाएंगे इसकी बैक साइड पे, ये आप देख रहे हैं इसके अंदर बैरिंग अपनी जगह पे बैठ गया है। बैरिंग इतना लूज़ भी नहीं होना चाहिए, पूरा साइज़ का जैसे जेन्युइन साइज़ है वही इसका हम इस्तेमाल करेंगे। तो ये 6201 बैरिंग है 6201, तो स्मॉल साइज़ का बैरिंग है, एनटीएन ब्रांड है। तो अब हम इसको अच्छे तरीके से साफ़ करके इसकी वाइंडिंग को, तो अब हम इसके जो फ़ैन के जो शाफ्ट है उसके ऊपर हम बैरिंग लगाएंगे। तो ये आप देख रहे हैं ये बिल्कुल आसानी से नहीं जा रहा, इसको थोड़ा सा टाइट ही बैठना चाहिए, ये ना हो कि ये कंप्लीट बैरिंग घूमना शुरू कर दे तो फिर हमारी वाइंडिंग डैमेज हो सकती है। तो इसको थोड़ा सा टाइट ही बैठना चाहिए। तो अब हम इसको ये आप देख रहे हैं इसको हम अपनी जगह पे बिठा के इसके ऊपर हम लॉक लगाएंगे ताकि जो बैरिंग है वो अपनी जगह पे फिक्स रहे। लॉक लगाने का बेसिकली मकसद ये होता है कि बैरिंग अपनी जगह से हिले ना, वो अपनी जगह पे फिक्स रहेगा। तो ये आप देख रहे हैं अब हमारा बैरिंग अपनी जगह पे बैठ जाएगा ऐसे ही। उसके बाद हम इसको दोबारा इसी तरीके से फिट करके, ये आप देख रहे हैं, तो अब हम इसके ऊपर लॉक लगाएंगे। इसकी हमने सफाई कर लिया इसके अंदर से भी। ये जो फ़ैन है ये हमारे टेम्परेचर कंट्रोल्ड होते हैं कि अगर इसकी मोटर भी गर्म हो गई तो ये हमारे फ़ैन को बंद करवा देगा, सेंसर्स मोटर होती हैं। तो अब हम इसके लॉक को बिठाएंगे इसके ऊपर। उसके बाद हम इसकी जो वाइंडिंग है वो हमारे कवर के साथ फिक्स होती है। तो उसके बाद हम इसको इस वाइंडिंग को उसके ऊपर रख के इसको फिक्स कर देंगे। ये आप देख रहे हैं यहाँ से हमारी जो शाफ्ट है वो बाहर आएगी, तो हम इसके ऊपर वाले हिस्से पे एक छोटा सा लॉक लगा देंगे जो हमने सबसे पहले खोला था। ये आप देख रहे हैं इस जगह पे हमारे जो वाइंडिंग है, वाइंडिंग मतलब कि जो इसके ऊपर स्टेटर है वो उसके ऊपर बैठ जाएगी। तो इसकी जो शाफ्ट है फ़ैन की वो बाहर आएगी, तो हम इसको लॉक कर देंगे। ये आप देख रहे हैं इसके ऊपर वाले हिस्से पे हम एक लॉक लगा देंगे। हमारा ये लॉक लग चुका है। अब हम इसको दोबारा उसी तरीके से फिट कर देंगे। अब हमारे ये मोटर के बैरिंग चेंज हो चुके हैं। इसके ऊपर हम अब वाटर सील है कि इसमें पानी बैरिंग न जाए, इसको लगा देंगे। अब देखें ये प्लास्टिक की सील है रबड़ की। तो ये हमारी अब बैरिंग या वो कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम इसको दोबारा फिट कर देंगे। उसके बाद हम इसको आपको इंटरनल साइड पे दिखाएंगे चला के, और इसका साइकिल है जो इंटरनल साइकिल, क्योंकि ये इसमें टाइम डिले टाइमर इस्तेमाल करते हैं हम। जब हम इसमें आइसिंग आ जाती है तो हम इसका साइकिल चेंज करके हीटिंग का एक प्रोसेस करते हैं, जिससे हमारी जो आइस है एवेपोरेटर के ऊपर, क्योंकि ये माइनस वाले कोल्ड स्टोरेज होते हैं, तो इसके एवेपोरेटर पे जो आइस आएगी
डिस्केलिंग करेंगे उसकी। हम डिस्केलिंग के लिए हम मोटराइज वाल्व वगैरह इस्तेमाल करते हैं जो रेफ्रिजरेशन के साइकिल को चेंज करते हैं। तो ये इसका हाई प्रेशर और ये आप देख रहे हैं लो प्रेशर, ये इसके हाई प्रेशर और हेड प्रेशर के जो कंट्रोल करते हैं। अगर इसमें रेफ्रिजरेंट कंप्रेसर इसका रेफ्रिजरेंट का हाई साइड का टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये फिर भी हमारे कंप्रेसर को बंद करा देगी। अगर इसमें रेफ्रिजरेंट कम आ रही है, मतलब कि सक्शन लो प्रेशर कम है, तो फिर भी ये इस स्विच के ज़रिए हमारी जो कंप्रेसर को बंद करवा देगा, हमारे चिलर को बंद करवा देगा। ये हाई प्रेशर लो प्रेशर लगाने का मकसद ये एक सेफ्टी के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। तो अब हम इनके वायर्स के कनेक्शन दोबारा कर देंगे। उसके बाद मैं आपको इसके जो इनसाइड एवापोरेटर है कोल्ड स्टोरेज का वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये आप देख रहे हैं ये इसका पैनल है। इसमें ये जो दो कोल्ड स्टोरेज हैं, एक हमारा प्लस वाला जिसमें 8 सेंटीग्रेड टेम्परेचर चल रहा है और इसमें -1 है। तो अब हमने इसको ऑन कर दिया। उसके बाद मैं आपको लेके जाऊँगा। ये आप देख रहे हैं ये हमारा जो माइनस वाला है टेम्परेचर, ये इसका इंडोर यूनिट है। इसके जो हमारी बाहर से डिस्चार्ज लाइन आएगी वो हमारे एक्सपेंशन वाल्व लगा हुआ है, उसमें से गुजर के एवापोरेटर पे स्प्रे होगी। उसके बाद ये आप देखिए ये मोटराइज वाल्व जो लगे हुए हैं ये हमारे साइकिल को चेंज करवाते हैं, रेफ्रिजरेशन साइकिल को। इट्स मीन कि ये हमारे कूलिंग जो रेफ्रिजरेशन गर्म गैस है उनको हम एवापोरेटर में भेज देंगे और जो साइकिल का उल्ट हो जाएगा वो दोनों लाइनों पे हमारे एक्सटेंशन वाल्व यूज़ होते हैं। दोस्तों अभी ये अच्छी कूलिंग कर रहे हैं अभी, क्योंकि हमने स्टार्ट किया। इसमें डिस्केलिंग की ज़रूरत नहीं है। तो इन वाल्व के मदद से हम इसमें ये मोटराइज वाल इन लाइनों में इस्तेमाल किए जाते हैं, जो दोनों लाइनों पे जो हमारे लिक्विड को। तो यहाँ से हमारी रेफ्रिजरेंट इन होगी, इसके बाद एक्सपेंशन वाल होगा जो एवापोरेटर में रेफ्रिजरेंट को स्प्रे करेगा और सक्शन लाइन के ज़रिए ये हमारी दोबारा चली जाएगी रेफ्रिजरेंट दोबारा कंप्रेसर में। दोस्तों ये इस तरीके से कोल्ड स्टोरेज काम करता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन